आज ले ली कैप्टन सिगरेट की 2 डिब्बी। तो भाई आज और था मौसम बहुत सुहाना। और फिर कर दी सिरे भाई की वीडियो शूट। और कार्तिक भाई कहते हैं मैं मत लेना, अपने ब्लॉग में नहीं दूंगा कूट। और उसके बाद करा के अपनी वीडियो शूट। फिर लेते हैं अपने घर से फूट। और उसके बाद चल देते हैं फिर घूमने। और फिर आ जाते हैं अपने गाँव के मेन रास्ते पर। और ये रास्ता है बहुत खराब। और ये है बीनौर से चंदक्कर मेन हाईवे। और फिर आ जाते हैं माला नदी के पुल पे। और यहाँ पे मिली थी कल एक लाश जो रुक गई थी पानी कम होने की वजह से। और फिर आ जाते हैं अपने ग्राउंड में, मार देते हैं 2-3 सपाटे। और हमारे साथ थे मयंक भाई। और फिर अपने हाथ की बनी हुई देसी मूंगरी उठाई। फिर चला के कलाई मूंगरी घुमाई। और मूंगरी घुमाने में मारता बहुत मजा। और लग रही थी ये बहुत भारी क्योंकि इसको उठाए हुए हो गए बहुत दिन। फिर देखा चारों ओर से हाईवे। फिर चल दे घर के लिए। फिर घर आके पिए एक माजा क्योंकि इसमें है रास ताजा। फिर चल दे सिगरेट की डिब्बी लेने के लिए क्योंकि डिब्बी हो गई थी दुकान पे खत्म। और ऐसे ब्लॉग के लिए करा अकाउंट को फॉलो।